मैं हूँ वंदे भारत एक्सप्रेस। नई दिल्ली से श्री माता वैष्णो देवी कटरा तक सिर्फ लगभग 8 घंटे में आपको पहुँचा देती हूँ। मैं हूँ जम्मू मेल, दिल्ली से जम्मू की ओर हर दिन सफर करती हूँ और यात्रियों को सुरक्षित मंजिल तक पहुँचाती हूँ। मैं हूँ श्री शक्ति एक्सप्रेस, दिल्ली से श्री माता वैष्णो देवी कटरा तक रात भर का सफर तय करके आपको आराम से पहुँचा देती हूँ। अगर तुम भी वैष्णो देवी घूमने का प्लान कर रहे हो तो हमारे साथ सफर करो। पूरी जानकारी कैप्शन में दी गई है।